तवा पनीर चंगेज इन जैसे 299 रेसिपी फुल वीडियो। पनीर को लंबा काट के तेल कढ़ाई में डाल कर उसको अच्छे से फ्राई कर लेना। ओके, यहाँ पे तवे पे बटर और प्याज और ठीक है मिर्च पाउडर मसाला तेज पत्ता भी डाल दिया है। ये अपना ग्रेवी, ये अपना दूध है। पनीर और यहाँ पर पड़ेगा दोस्तों तवा पनीर चंगेजी।